अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका? ठीक ठाक है। आपके लिए लाए हैं दो प्यारे से ब्रीडर, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हैं। एक राजनपुरी है और एक मक्की चीना। इसकी झालर देखें, ये बनने वाले बकरे हैं ईद पे। ये 4 दांत है, ये भी 4 दांत है। छोड़ दो इनको, छोड़ दो।